क्रोमा का 1.5 टन एसी, जिसका आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। पहले ये सब निकाल देते हैं साइड के सपोर्ट्स। अब देखेंगे इसके साथ और क्या क्या मिला है हम लोग को। ये विंडो में लगने के लिए स्लाइडिंग एंड एडजस्टेबल टाइप का है, जिसमें हम लोग का हॉल लगेगा 2 भाग में। जो स्लाइड होता है कम ज़्यादा कर सकते हैं हम विंडो में लगाते हो। ये हम लोग को मिला है रिमोट कंट्रोलर एंड यूजर मैनुअल। इसमें एक अच्छी बात है कि इसमें साथ में बैटरी भी दिया है, ट्रिपल ए बैटरी दोनों मिला हुआ है। और ये है इसका एग्जॉस्ट पैड। ये दिखने में ऐसा छोटा लग रहा है, लेकिन ये खींचने से बड़ा हो जाता है। ये 1 मीटर 630 mm। फिटिंग से उसके 2 तरह के, इसको हम लोग बाद में दिखाएंगे कहाँ लगेगा। हम लोग इसका हाइट आप देख सकते हो, कमर से थोड़ा छोटा है। जो हम लोग को पहले का CPU आता था उससे थोड़ा सा बड़ा साइज का है। हम लोग करके दिखाएंगे आपको। देखिए, जो कि है फ्रंट से हम लोग का है 360 mm अप्रॉक्स। साइड से मैक्सिमम जा रहा है 540 mm। और इसका ओवरऑल हाइट ओवरऑल हाइट 795 mm है। और इसके नीचे में व्हील्स भी लगे हुए हैं, जिसकी वजह से हम लोग इसको इजीली एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। 16 एम्पियर का दिया हुआ है प्लग। देख लीजिए, थोड़ा बड़ा साइज का जो लगता है घरों में वही साइज का है। इसका लेंथ हम मेजर करके बता देते हैं आपको। इसका लेंथ हम लोग का अप्रॉक्स 1820 mm का है। इसमें जो चक्के लगे हैं, व्हील्स लगे हैं, उसकी वजह से कोई आसानी से हम लोग एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। और इसमें पीछे में वायर को रखने के लिए स्टैंड टाइप का दिया हुआ है, और इसमें से गर्म हवा निकलने के लिए है। और इस तरफ में 2 फिल्टर्स लगे हैं, जिसको हम लोग निकाल के खुद ही क्लीन कर सकते हैं। तो कंडेंसर तरफ जाता है, दूसरा एवापोरेटर तरफ जाता है, जिसको हम क्लीन कर सकते हैं। देखिए, इसमें जो वाटर कंडेंस होकर आती है उसको स्टोर करने के लिए दिया गया, और बीच बीच में हम लोग इसको निकाल के ड्रेन कर सकते हैं। इसमें अच्छा खासा कैप दिया हुआ है, जिसकी वजह से फ्लोर में वाटर नहीं फैलेगा। इसको ऐसे घुमा के इसमें लगा सकते हैं आसानी से। जब ये कनेक्ट हो जाएगा तो इसको उसमें लगाएंगे। उससे पहले हम दूसरी साइड का हिस्सा भी हम लोग जोड़ लेंगे। ऐसी है, घुमा के कनेक्ट हो जाता है। अभी हम लोग इस साइड जोड़ेंगे पहले।
पोजीशन करने के बाद स्लाइड करना है। मिला है मैनुअल और रिमोट, उसको अभी हम लोग निकालेंगे। इसमें तो यूजर मैनुअल दिया हुआ है। अच्छा तो कवर के साथ आया है। साथ में दो ट्रिपल ए बैटरी मिला हुआ है। अभी हम लोग इसका बैटरी को निकाल के, सेल को निकाल के इसको रिमोट में डाल के ऑन करके दिखाएंगे। ये देखिए ऑन हो गया है। इसमें सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया है। इसको सेल्सियस में मैंने कर दिया है। देख लीजिए और क्या क्या दिया हुआ है इसमें। पावर ऑन ऑफ बटन दिया है, मोड चेंज करने का बटन है, टाइमर दिया हुआ है, स्लीप मोड है, स्विंग का ऑप्शन है और टेम्परेचर अप डाउन करने का है और फ़ैन स्पीड है।